अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल। वालेकुम सलाम का कमेंट के लिए फिर वीडियो देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक भी कीजिएगा। आज इस सूट का मैं आपको रिव्यू देने वाली हूँ। इसको हम वॉश करेंगे। मैं अपनी मशीन में, मेरी ऑटोमेटिक मशीन है तो मैं आपको उसमें वॉश करके दिखा दूँगी। आप लोगों की मैनुअल मशीन है तो आप उसमें वॉश कर लें, तरीका सेम ही होगा। 5 मिनट का मैं टाइम लगाऊंगी, 5 मिनट आप उसको मशीन में डाल लें। उसके बाद हम इसको देखते हैं कि इसका क्या हाल होता है, क्योंकि मैंने इस सूट को अभी तक वॉश नहीं किया। मुझे इसके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, मैं बार बार से रिप्लाई कर रही हूँ कि मैंने इसको सिर्फ श्रिंक किया है, इस कपड़े को मैंने वॉश करके नहीं देखा। मुझे नहीं पता इसके ऊपर से ग्लिटर रह जाएगा या नहीं रहेगा, क्योंकि चीज़ जब तक मेरी क्लियर नहीं होगी मैं आप लोगों को उसका नहीं बता सकती हूँ। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे ब्रांड्स होते हैं जिनके मैं सूट जो खुद पहन लेती हूँ उसका मुझे पता होता है, मुझे आइडिया होता है। ये देखो, ये मैंने रिगालिया का पहना है ना, इसका मैंने 2 दिन पहले शायद वीडियो भी अपलोड की है, तो इसका मुझे पता है ये फैब्रिक कैसे है। मुझे ये फैब्रिक पसंद है। बिन सईद हो गया, रिगालिया हो गया, जीन के हो गए, अलाया का हो गया, और 1-2 ब्रांड हैं। और ये पोलो कॉटन है, तो पोलो कॉटन का तो मैं इतना बता चुकी हूँ ना कि मेरी बेटी ने इतने ये सूट पहने, मैंने इसको 12 सूट बना के दिए थे और 12 सूट इसने इस तरह से पहने हैं ना, सर्दियों में भी पहने हैं। और ये देखो, ये वीडियो देखो ना, ये 1 सितंबर की वीडियो, इसमें ये सूट पड़ा हुआ नज़र आ रहा है जो मैंने स्टिच करके दिखाया था। ये नाइट ड्रेस है, इसका रात को पहनती है। और ये इतना मैंने मशीन में वॉश किया ना, इस कपड़े को आज तक कुछ नहीं हुआ है। तो आप लोगों के माइंड में पता नहीं क्या क्या इसकी लोगों ने बातें की और क्या क्या कुछ इसके नीचे कमेंट्स किए, क्या भेज दिया है, किस तरह का कपड़ा है। अगर मैं खुद एक चीज़ पहन रही हूँ ना, मुझे उसका पता है। आपको समझ में नहीं आया आप मत लें, एक चीज़ यही होती है ना। तो इसी तरह से अब ये सूट है ना, ये सूट सेल हो रहे हैं, मतलब ये ग्लिटर के ऊपर जो टुकड़ी बनी हुई है, अब बाज़ार से लोग ले आएंगे आराम से जाके, लेकिन मुझसे जब लेते हैं ना तो मुझसे गारंटी मांगते हैं, मुझसे कहते हैं जी इसका बताएं ख़राब तो नहीं होगा। तो मार्केट भी आप जाते हैं, वहाँ से भी चीज़ मैं खुद लेके आई हूँ, अपने लिए सूट ब्रांड से लिया है मैंने, पिछले साल लेके आई थी। अब वो दो दफ़ा मैंने पहना तो उसका ट्राउज़र फट गया। अब मैं ब्रांड को जाके उसका क्लेम नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि वहाँ पे क्लेम नहीं होता है। आपने चीज़ ले ली, अपनी पसंद से ली है। तो इस तरह से होता है कि जब हम लोग भी लेते हैं तो हम लोग जहाँ से माल लेना होता है, जहाँ से स्टॉक इकट्ठा करते हैं, वहाँ से हम लोग पूछते हैं कि इसकी गारंटी क्या है, इसका क्या है। अब वहाँ से अगर हमें अच्छा रिस्पांस मिलता है, वो कहते हैं जी ये अच्छा है, तो हम लोग आगे आप लोगों को बता देते हैं कि ये अच्छा ही है। और अगर किसी चीज़ का हमें डाउट हो जाए या कुछ लगे, या खुद कुछ पहन के चेक कर लिया वो अच्छा नहीं लगा, तो वो चीज़ हम नहीं दिखाते हैं। और हर चीज़ जो होती है ना, हर कपड़ा जो होता है वो ना तो मैंने श्रिंक किया होता है, ना मैंने वॉश किया होता है, ना मैंने पहना होता है। तो इसलिए इस चीज़ को भी थोड़ा सा समझा करें। तो चलें, आज जो है मैं आपके सामने इन सूटों को मशीन में वॉश करके दिखाऊंगी। पूरा प्रोसीजर आप लोगों के साथ जो है मैं शेयर करने वाली हूँ। हाँ जी, ये जी मशीन है मेरी हायर की मशीन है, और ये जो है 12 kg की है। तो मैं इसमें अच्छे खासे कपड़े जो है वो इसमें डाल सकती हूँ, इसका कोई इशू नहीं है, मतलब इसके अंदर। लेकिन मैंने आज जो है ना कपड़े सिर्फ जो है वो हुरिया के वॉश करने हैं, और एक आधा सूट मेरा अपना है, तो उसको जो है ना मैंने सिर्फ 15 मिनट का टाइम लगाना है। और इसको मैंने ज़्यादा टाइम भी नहीं लगाना है। लॉन के कपड़े होते हैं ना, तो इसके जितने भी लॉन के सूट हैं या मेरे सूट हैं ना, तो हम इसको जो है ना 15 मिनट का टाइम लगा देते हैं, जिसमें उसने वॉश भी करना है और इसमें उसने रिंस भी करना है, मतलब उसने उसको नितारना भी है और उसने उसको ड्राई भी करना है। तीनों काम मशीनें करके 15 मिनट के अंदर अंदर मेरे कपड़े जो है ना वो ड्राई होके अच्छे से बाहर आ जाएंगे। और किचन में है मेरी, तो ये देखो ना, मैं सारे सूट आपको दिखा रही हूँ कि इसी तरह से मैं मशीन में डालने वाली हूँ। तो दिखाने का मकसद ये है कि ये वॉश करने वाले कपड़े हैं, तो मशीन में आपके सामने डालूंगी, आपके सामने वॉश करूंगी, सारा कुछ करूंगी मशीन में। जब मैंने मशीन को ऑन कर देना, उसके बाद जो है मैंने साथ ही नाश्ता बना लेना है, क्योंकि मैंने किचन में इसको लगाया हुआ है। तो नाश्ता बनाने तक 15 मिनट के अंदर अंदर मेरे कपड़े भी वॉश हो जाएंगे और दूसरा काम भी साथ में ही हो जाएगा। अच्छा जी, मैं लिक्विड में सर्फ एक्सेल जो है वो इसके बॉक्स में डाल दूँगी, और इसी में जो है जितनी भी आपको रिक्वायरमेंट है, आपके कितने कपड़े हैं आप पे डिपेंड करता है। आप अपनी मशीन के हिसाब से, आपकी मैनुअल मशीन है तो आप उस हिसाब से चलाएं। लेकिन मेरा दिखाने का मकसद है कि इस मशीन में 2 दफ़ा कपड़ा जो है वो मशीन में चलेगा। एक तो वो वॉश भी होगा, देखो मैंने 15 मिनट का लगा दिया है। इसमें लो मैंने रखा है इसका वाटर लेवल, और एक दफ़ा मैंने इसको रिंस करना है और 4 मिनट मैंने इसको ड्राई करना है, तो मेरा 15 मिनट का हो गया। तो मेरा 1 टच मशीन है, तो इसने पानी लेना जो है वो खुद ही से स्टार्ट कर दिया। ये देखो, ये पानी भी खुद ही से लेगी और फिर इसको पानी को जो है ड्रेन कर देगी। अब 10 मिनट आ गए, 5 मिनट इसने वॉश करने के बाद ना पानी निकाल दिया मशीन ने, ठीक है। पानी निकाल के अब इसको ये ड्राई करेगी, एक दफ़ा सारा सर्फ़ निकाल देगी। सर्फ़ निकालने के बाद फिर ये दोबारा से पानी लेगी, इसको दोबारा से रिंस करने के लिए, मतलब नतारने के लिए। जैसे हम पानी में, ये देखो ना, ये पहले सारा सर्फ़ निकाल देगी। बताने का मकसद ये है कि ये वो कपड़े हैं जो मैंने लॉन के इसमें डाले हैं। आम मैनुअल मशीन में रखें ना, तो एक बार ही उसको जब हम मशीन में थोड़ा सा चक्कर दे के ना, तो बाद में टब से उसको वॉश कर लेते हैं ना, मतलब उसको हमने जो नतारना होता है वो हम टब से कर लेते हैं।
तो इसमें मैंने 2 दफ़ा देखे इसमें मशीन चलेगी। अब दोबारा से इसने पानी लेना है, अब ये इसको नतारेगी और मशीन दोबारा से चलेगी। तो मतलब ये है कि उसके बाद हमने देखना है कि इतना कुछ होने के बाद फिर कपड़े की क्या कंडीशन होकर निकलती है, यही चीज़ देखने वाली है। अब ये देखो ना, इसने पानी लेकर ना अब कपड़े को नतारना शुरू कर दिया है। ये फिर से चली है और इसमें जब इसका रेंज का जो भी है ना इसका प्रोसीजर होता है, इसमें ये थोड़ी लाइट चलती है, मतलब इतनी तेज़ नहीं चलती है। ठीक है, तो ये अपना टाइम पूरा करेगी। ये देखो 4 मिनट रह गए हैं जितना मेरा इसका ऊपर टाइम है, और ये पानी जो है ड्राई सारा ड्रेन कर देगी, निकाल देगी। अब ये इसमें ड्राई होना शुरू हो गया है, स्पिन हो गए हैं अब कपड़े। 3 मिनट रह गए हैं, 4 मिनट का टाइम था इसका स्पिन टाइम। अब इसका स्पिन टाइम स्टार्ट है और अभी मेरी 1 रोटी पकने वाली रह गई है और ये पहले से ही माशाल्लाह से कपड़े जो है मेरे धुल भी चुके हैं। और चलें देखते हैं क्या बनता है। मैंने भी साथ ही देखना, मैं खुद एक्साइटेड हूँ। मैंने ये देखो अभी मेरे हाथ में पेड़ा पकड़ा हुआ है, अभी मेरी रोटी एक पकने वाली रह गई है। तो इसने ड्राई कर दिया ये कपड़े और मशीन बंद हो गई है और ख़ुद ही से बंद हो जाती है, इसको कुछ नहीं करना पड़ता है। तो मैं अब चेक कर लेती हूँ पहले निकाल के, और आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ कि क्या इसका रिज़ल्ट निकला है। तो ये देख लें जी, ये कपड़े वॉश होके आ गए हैं सारे बाहर। तो कपड़ों को आप चेक कर लें, देख लो वैसे का वैसे ही है माशाल्लाह, ज़रा भी ख़राब नहीं हुआ, वैसे का वैसा ही है। आपके सामने वॉश किए हैं, आपके सामने ही निकाले हैं। ठीक है, सारे कपड़े जो हैं। और इसका तो खैर मुझे पहले ही पता है, वो जो इसका पोलो कॉटन हो उसका तो बताने की भी मुझे तो नहीं ज़रूरत थी, लेकिन मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। इसका तो मैंने बहुत वॉश कर लिया, पता नहीं कितने वॉश कर लिए हैं, अब तो मुझे याद भी नहीं है। तो ठीक है जी, उम्मीद है आज की वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल हुई है, काफ़ी कुछ सीखने को मिल गया और आपको थोड़ा सा तसल्ली भी हो गई है कपड़ों को किस तरह से वॉश किया है और उनकी क्या कंडीशन हो गई है। तो आपके सवालों के आपको जवाब भी मिल गए होंगे काफ़ी हद तक। तो आप लोग भी जो अपनी मैनुअल मशीन है तो उसमें उसको थोड़ा सा चक्कर दे लें, 2-4 मिनट का, मतलब मेरा 5 मिनट मैंने इसको जो है वो वॉश के लिए लगाया। 5 मिनट वॉश करें और कपड़ों को निकाल के टप में जो है उनको कर लें। बाकी कपड़े भी देख लें, मेरे सारे जो हैं अच्छे खासे धुल के साफ़ सुथरे होकर निकलते हैं। हमारे कपड़े वैसे भी गंदे नहीं होते हैं। तो ठीक है जी, मुझे अभी इजाज़त दें, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इंशाल्लाह कुछ नया सीखने के लिए लेके आऊँगी। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।